हेलो स्टूडेंट, मैं आज आपके सामने लेसन नंबर 5 टेक्स्ट बुक का द स्नीज एक्सप्लेन कर रही हूँ। द स्नीज मीन्स छींक। यह एक लॉ ऑफ नेचर यानी कि जनरल आदतें होती हैं, लेकिन हम किसी चीज को लेकर कभी इतना सीरियस नहीं होना है कि वह एक चिंता बन जाए। इस लेसन में यह बताया है और इसके राइटर जो हैं एंटन चेकोव हैं। द स्नीज यानी कि छींक, ये तो सभी के साथ होता है, सभी छींकते हैं। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक सुहावनी शाम को, इवान चेरीवियोकोफ, TCHERVIAKOFF, चेरीवियोकोफ ये नाम है उसका। इवान चेरीवियोकोफ अ माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी, was सिटिंग इन द ओपेरा हाउस वॉचिंग ए फेमस ओपेरा, और वह ओपेरा हाउस में बैठा हुआ था और फेमस ओपेरा को देख रहा था। एज ही सेट देयर, जब वह वहां बैठा, ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी, और अपने आप को खुश महसूस कर रहा था, सुखी अनुभव कर रहा था। बट सडनली हिज फेस ग्रू रिंकल्ड, अचानक से उसके चेहरे पर झुर्रियां बनी, रिंकल्ड। हिज आईज रोल्ड, और आंखें घूमी। एंड ही हेल्ड हिज ब्रेथ, और उसने अपनी सांस रोकी। ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, और अपना चश्मा उतार दिया। बेंड फॉरवर्ड, आगे की तरफ झुका। एंड आछू, और छीका। ही स्नीज्ड, और वह छीका। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन, प्रोहिबिटेड कोई रोक टोक नहीं है छींक के ऊपर। पीजेंट स्नीज, किसान छींकते हैं। चीफ ऑफ पुलिस स्नीज, यानी कि पुलिस का मुखिया हो चाहे इवन पॉलिटिशियन, राजनेता। एवरीवन स्नीज, यानी कि सभी छींकते हैं। नेचुरली, यानी कि स्वभावतः। चेरीवियोकोफ डिड नॉट फील एम्बेस्ड एट वॉट ही हैड डन, चेरीवियोकोफ ने जो कुछ भी किया वह इसके लिए एम्बेस्ड यानी कि परेशान नहीं हुआ। ही वाइप्ड हिज नोज, वाइप्ड मीन्स पूछना, अपनी नाक को पूछते हुए, विथ हिज हैंकरचीफ यानी कि रुमाल से। एंड ग्लेंस्ड अबाउट हिम पोलाइटली टू मेक श्योर दैट ही हैड नॉट डिस्टर्ब एनीवन, और उसने चारों तरफ देखा कि चारों ओर नजर डाली कि उसकी वजह से कोई परेशान तो नहीं हुआ है। एंड देन ही फेल्ट डीपली अशेम्ड, और फिर उसने गहरे में शर्मिंदगी महसूस की। हम लोग भी बोलते हैं ना, कभी कभी छींकते हैं तो कि सॉरी, यानी कि अपने को लगता है कि सामने वाला अपने से परेशान हुआ है तो हम सॉरी बोलते हैं। He saw that an old man who was sitting in front of him, उसने क्या देखा कि उसके सामने एक बूढ़ा व्यक्ति जो बैठा हुआ था, was painfully wiping his bald spot, यानी कि कष्ट से, बड़े कष्ट हो रहा है उसको। बैलेड स्पॉट यानी कि उसके सिर पर बाल नहीं है, उसको पोंछते हुए देख रहा है वह। बैक ऑफ हिज नेक, गर्दन के पीछे से। विथ हिज ग्लव एंड मटरिंग समथिंग, और कुछ बड़बड़ा रहा है। ही वॉज चेरीवियोकोफ रिकॉग्नाइज्ड, चेरीवियोकोफ ने उसे पहचाना। जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, कि वह मुख्य सड़कों के विभाग का जनरल ब्रिजलॉफ था। आई स्नीज्ड ऑन हिम थॉट चेरीवियोकोफ, चेरीवियोकोफ ने सोचा कि मैंने उस पर छींका है। ही इज नॉट माई चीफ, लेकिन वह मेरा मुख्य अधिकारी तो नहीं है। बट स्टिल इट इज ऑकवर्ड, AWKWARD, ऑकवर्ड यानी कि हाँ ये बहुत भद्दा काम है, यह भद्दी बात है। आई मस्ट अपोलोजाइज, APOLOGIZ, अपोलोजाइज ये एक वर्ब है। अपोलोजाइज, मुझे उससे माफी मांगनी चाहिए। चेरीवियोकोफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, अपना गला साफ किया। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, और उसकी तरफ आगे बढ़ा। एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, और उसके कान में धीरे से बोला, आई बेग यूर पार्डोन यूर एक्सीलेंसी, यानी कि श्रीमान मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। स्नीज्ड ऑन यू, आपके ऊपर छींका है। आई एक्सीडेंटली, मैं दुर्घटनावश। नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवन सेक एक्सक्यूज मी, यानी कि भगवान के लिए मुझे क्षमा कीजिए। आई डिडंट मीन टू, यह मतलब नहीं था। ओ सिट डाउन, कृपया बैठ जाइए। प्लीज लेट मी लिसन टू वॉट इज बीइंग सेड, सुनने दीजिए क्या कहा जा रहा है। ओ सिट डाउन प्लीज। चेरीवियोकोफ वॉज टेरिबली कंफ्यूज्ड, बहुत भ्रमित हुआ। ही स्माइल्ड आइडियोटिकली, यानी कि वह मूर्खता से मुस्कुराया। एंड बिगेन वॉचिंग द ओपेरा अगेन, और वह फिर से ओपेरा हाउस को देखने लग गया। ही लुक्ड एट द स्टेज,
बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी, और उसे खुशी नहीं हुई। एंग्जाइटी वाज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम, चिंता उसे सता रही थी। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल ही अप्रोच जनरल ब्रिजलॉफ एंड मर्मर्ड, फिर से वह जनरल ब्रिजलॉफ के पास गया और धीरे से बोला, आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, यानी कि श्रीमान आप पर छींका। एक्सक्यूज मी, क्षमा कीजिए। यू सी आई डिडंट डू इट टू, यानी कि मैंने ऐसा इसलिए नहीं किया। ओ इनफ ऑफ दैट, यानी कि उसने क्या कहा, अब बहुत हो गया। आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट, मैं इसके बारे में भूल चुका हूँ। एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, फिर से तुम यही बात कहे जा रहे हो। सेड द जनरल इम्पेशेंटली ट्विचिंग हिज लोअर लिप, यानी कि अपने होठों को ये दबाते हुए वह उसने कहा कि मैं यह चीज भूल चुका हूँ। He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes. Malice यानी कि यदि वह भूल चुका है तो उसकी आंखों में मुझे malice यानी कि खोट नजर आ रहा है। Thought चेरीवियोकोफ ने सोचा। Glancing at the general suspiciously, शंकास्पद नजरों से देखा उसने। He won't even speak, कि वह बोलेगा भी नहीं। I must explain, लेकिन मुझे सब चीजें स्पष्ट करना है। I didn't mean it दैट स्नीजिंग इज ए लॉ ऑफ नेचर, ये तो एक ठीक प्रकृति का नियम है। और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पीटिंग, वरना वह क्या सोचेगा कि मैंने उसके ऊपर स्पीटिंग थूका है। इफ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, भले ही वह यह न सोचता हो पर बाद में सोच सकता है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंच यानी कि घर पर पहुंचने पर चेरीवियोकोफ टोल्ड हिज वाइफ, अपनी पत्नी को बताया अबाउट द इंसिडेंट, इस घटना के बारे में। शी वाज अलार्म्ड एट फर्स्ट, सबसे पहले वह चिंतित हुई। बट व्हेन शी लर्नेड दैट ब्रिजलॉफ वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, शी फेल्ट रीअश्योर्ड, यानी कि जब उसके पता चला कि वह अपने उसके हस्बैंड का चीफ यानी कि हेड नहीं है, तब वह निश्चिंत हुई, रीअश्योर्ड। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, आपको अवश्य जाना चाहिए और माफी मांगनी चाहिए। शी सैड, उसने कहा। ही माइट थिंक यू डोंट नो, उसने कहा कि वह यह तो नहीं सोच सकता है लेकिन, बट यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, कि तुम्हारा यानी कि समाज में कैसा व्यवहार होगा, वह यह चीज जरूर सोच सकता है। दैट्स जस्ट इट, हाँ यही बात है। सेड चेरीवियोकोफ ने कहा। वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म, सॉरी, आई हैव अपोलोजाइज्ड, मैंने माफी मांगी। बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, किंतु उसने बड़े अजीब ढंग से व्यवहार किया। ही डिडंट से एनीथिंग सेंसिबल, और उसने कोई समझदारी की बात नहीं की। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, पर बातचीत का समय ही नहीं था। द फॉलोइंग डे, यानी कि अगले दिन, चेरीवियोकोफ शेव्ड, उसने शेव किया। वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म, नए कपड़े पहने। एंड वेंट टू ब्रिजलॉफ ऑफिस टू एक्सप्लेन थिंग टू हिम, और ब्रिजलॉफ के दफ्तर में उसको बातें स्पष्ट करने गया। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम देयर वाज ए लार्ज क्राउड ऑफ पिटिशनर, यानी कि उसके जनरल के ऑफिस में जाने के बाद उसने क्या देखा कि रिसेप्शन पर बहुत सारी भीड़ है। पिटिशनर यानी कि निवेदन करने वालों की। सिटिंग एट ए लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम वाज द जनरल, जनरल कहाँ बैठे हुए थे, कमरे में ठीक केंद्र में एक बड़े टेबल पर। who had already begun his reception. After he had interrogated several of the petitioner, कई निवेदनकर्ताओं से पूछताछ करने के बाद, the general raised his eyes to चेरीवियोकोफ, उसकी नजरें चेरीवियोकोफ पर पड़ी। Yesterday, कल, at the opera house में, if you remember, यदि याद हो, your excellency, श्रीमान को याद हो तो, the title official began, उस छोटे अधिकारी ने शुरू किया। I sneezed, मैं छींका। एक्सीडेंटली स्पेटर्ड ऑन यू, कुछ छींटे यानी कि दुर्घटनावश छींटे आप पर पड़े। एक्सक्यूज, क्षमा। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, तुम फिर से वही बात कर रहे हो। व्हाट नॉनसेंस, कितनी मूर्खता की बात है। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। चेरीवियोकोफ टर्नेड पेल,
चेरेवियोकोफ यानी कि डर के मारे पीला पड़ गया। ही वॉन्ट स्पीक टू मी, वह मुझसे बात नहीं करेगा। ही सेड टू हिमसेल्फ, उसने स्वयं से कहा। दैट मीन्स ही इज एंग्री, कि वह मुझसे, इसका मतलब वह मुझसे नाराज है। आई मस्ट एक्सप्लेन द वोल थिंग्स टू हिम, मुझे पूरी बात इन्हें साफ करनी होगी। व्हेन द जनरल हैड फिनिश्ड हिज इंटरव्यू विद द लास्ट पिटिशनर, जबकि उसका अंतिम यानी कि साक्षात्कार पिटिशनर निवेदन करने वालों के साथ खत्म किया। एंड वाज लिविंग, जब वह छोड़ने वाला था ऑफिस, चेरेवियोकोफ स्टेप्ड अप टू हिम एंड मर्मर्ड, वह फिर उसके पास गया और धीमे स्वर में बोला, योर एक्सीलेंसली, श्रीमान, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, यदि आपको मैंने कुछ कष्ट देने का साहस किया हो, इट इज ओनली, वह केवल, आई कैन अश्योर यू, मैं आपको विश्वास दिला सकता हूँ, फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस, एक पछतावे की भावना से। रिपेंटेंस, पछतावा। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पस, मैंने जानबूझकर यानी कि नहीं छींका है, उसका पर्पस यानी कि उद्देश्य नहीं था। यूर एक्सीलेंसली, श्रीमान जी, मस्ट नो दैट, आपको मालूम होना चाहिए। द जनरल मेड अ फियरफुल फेस, यानी कि उसने डरावना चेहरा बनाया। एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, और निराशा से अपने हाथ हिलाए। यू आर सिंपली जोकिंग सर, यानी कि क्या कहा, वह कहता है कि मैं मजाक कर रहा हूँ। ही सेड डिस्पेयरिंग बिहाइंड द डोर, और तुम सिर्फ मजाक कर रहे हो, यह कहकर वह दरवाजे के पीछे से गायब हो गया। ही सेज आई एम जोकिंग, वह कहता है मैं मजाक कर रहा हूँ। थॉट चेरेवियोकोफ, चेरेवियोकोफ ने सोचा। बट देयर इज नो जोक, लेकिन पर इसमें कोई मजाक बिल्कुल नहीं है। अबाउट दिस एट ऑल, ही इज जनरल, वह एक जनरल है। ही कांट अंडरस्टैंड, वह समझ नहीं सकता। वॉट ए कॉमन मैन लाइक मी इज गोइंग थ्रू, कि एक सामान्य व्यक्ति ऐसा मजाक कैसे कर सकता है। आई एम नॉट गोइंग टू बेग दैट मीन्स पार्डोन अगेन, पार्डोन यानी कि अब मैं वापस से उस व्यक्ति से क्षमा मांगने नहीं जाऊंगा, यानी कि नहीं मांगूंगा। आई विल राइट हिम ए लेटर, अब मैं क्षमा तो नहीं मांगूंगा लेकिन मैं उसे पत्र लिखूंगा। बट आई विल नॉट कम हियर अगेन, और अब मैं दोबारा ऑफिस में नहीं आऊंगा। चेरेवियोकोफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉक्ड होमवर्ड, घर जाते वक्त वह उस घटना के बारे में सोचने से अपने आप को नहीं रोक सका। ही डिड नॉट राइट दैट लेटर टू द जनरल, और उसने जनरल को पत्र नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट, वह उसने बहुत सोचा है। बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, कि लिखना क्या है वह यह नहीं सोच पाया। He decided to go back to the general the following day, और उसने फिर निश्चय किया अगले दिन जाने का। एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग टू पर्सन, की हर चीज व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट करने का निश्चय किया। आई केम यस्टरडे, मैं कल यहाँ आया था। एंड ट्रबल यूर एक्सीलेंसली, और श्रीमान को कष्ट दिया। ही मम्बल, उसने धीरे से कहा हकलाते हुए। एज ही फेस्ड द जनरल, और जनरल के सामने आया। बट नॉट विथ द आइडिया ऑफ जोकिंग, यह मजाक करने के विचार से नहीं। एज योर एक्सीलेंसली रिमार्क, जो श्रीमान ने रिमार्क दिया। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस, मैं आपसे क्षमा मांगने आया। बिकॉज, क्योंकि वेन आई स्नीज्ड, मैंने आप पर छींका था। आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग, मैं सपने में भी विचार नहीं कर सकता। हाउ कुड आई डेयर डू सच ए थिंग, मैं कैसे हिम्मत कर सकता हूँ ऐसा करने की। टू जोक वुड बी टू शो नो रेस्पेक्ट फॉर पर्सन, मजाक करना दूसरों के प्रति आदर करना नहीं है। गेट आउट, बाहर निकलो। रोड द जनरल, जनरल गुस्से से। सडनली, अचानक से। क्वैकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस, जनरल गुस्से से लाल व चेहरे से गुर्राया। व्हाट, क्या। विस्पर्ड चेरेवियोकोफ, चेरेवियोकोफ यानी कि फिर बोला। ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री, और वह डर गया इतना क्रोध में देखकर जनरल को। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड चेरेवियोकोफ, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शायद चेरेवियोकोफ अंदर से टूट चुका है। ही स्टम्बल थ्रू द डोर,
लड़खड़ाते हुए दरवाजे तक गया। आउट इन टू द स्ट्रीट, फिर गलियों से यानी कि सड़क पर निकला। ही कुड नॉट सी और हियर अ थिंग, उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, कुछ नहीं सुन पा रहा था। एंड ही क्रोल्ड अलोंग द पॉवेमेंट, और सड़क पर पैदल घर आया, घर पहुंचा। ही वॉकड हिम मैकेनिकली, एंड वेन ही रीच्ड देयर, जब वह घर पहुंचा, ही ले डाउन ऑन ए सोफा, सोफे पर लेट गया। विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म एंड डाइड, और बिना यूनिफॉर्म उतारे सोफे पर पड़ गया। एंड डाइड, मर गया। अब सोचो इस छोटी सी चीज को उसने कितना माइंडली यानी कि सीरियसली ले लिया कि आखिर में उसकी मृत्यु हो गई। यानी कि हमें ऐसी छोटी छोटी बातों को तिल का ताड़ बोलते हैं ना, ऐसा नहीं करना चाहिए। कुछ चीजें हैं जो होती रहती है, उसको सीरियसली न लेते हुए नॉर्मल बिहेव करें। होता है सभी के साथ, बट छोटी छोटी चीजों को माइंड में न लें।